वेलकम टू अनलिमिटेड एजुकेशन। दोस्तों, मैं हूं अभिजीत कुमार। मैं बात करने जा रहा हूं आरआरबी एएलपी पेपर 2 के बारे में और आप लोगों का ट्रेड है रेफ्रिजरेशन एंड एयर कंडीशनिंग और ये है आपका चैप्टर नंबर 3। ठीक है, प्लेलिस्ट आप लोग देख लेना। प्लेलिस्ट का लिंक जो है सो आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप लोग जाकर के चैप्टर 1 अच्छा से देखो, चैप्टर 2 को देखो और जो भी मैंने रिवीजन टेस्ट करवाया हुआ है या मॉक टेस्ट जो समझो तो वो सारा आप लोग अच्छा से देख लेना। और ये है आपका चैप्टर 3, इसमें मैं बात कर रहा हूँ एयर कंडीशनिंग के बारे में। तो चैप्टर 1 में जो है 3.1 में मैंने आपको सारा चीज बताया हुआ है और ये है आपका चैप्टर नंबर 3.2 जिसमें मैं बात करूंगा आपको साइक्रोमेट्रिक चार्ट के बारे में। याद रखना, साइक्रोमेट्रिक चार्ट के बारे में मैं बात करने जा रहा हूँ और ये टॉपिक थोड़ा सा टफ है। तो जो लोग शॉर्टकट स्टडी खोजते हो आप लोग इसको मत पढ़ना, ठीक है। जब आप लोगों का रिवीजन टेस्ट लाएंगे तब आप लोग देख लेना। और जो लोग थोड़ा सा मेहनत करना चाहते हो, कंसेप्ट सीखना चाहते हो, आप लोग इसको देखो। मुश्किल से 20-25 मिनट का ये लेक्चर होगा, देख लेना। ओके, और इससे पहले एक चीज आप लोग जान जाओ कि कॉमन सिलेबस जो आपका बेसिक इलेक्ट्रिसिटी मैंने बताया, सारा का सारा कॉमन सिलेबस करके प्लेलिस्ट मिलेगा आपको, वो सारा देख लेना बेसिक इलेक्ट्रिसिटी का। इसके बाद बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स का आएगा, वो सारा देख लेना। उसके बाद टूल्स का और सेफ्टी एंड मेजरमेंट का आएगा, वो सारा देख लेना। और आपका ये 3 चैप्टर जो मैंने पढ़ाया है यहाँ पे आरएसी का जो ट्रेड का है, ये सारा देख लेना। इतना आप लोग देखो और इसके बाद का जो है मैं देखता हूँ आपको कौन सा चैप्टर करना है, कैसे करना है। आप लोग हुआ तो कमेंट कर देना कि कौन सा चैप्टर करना है। ओके, और 35% का टारगेट रखो, आराम से आ जाएगा। बस जैसे जैसे बोलते हैं वैसे वैसे करो। ये टॉपिक थोड़ा सा डिफिकल्ट है, समझाने का पूरा कोशिश करूंगा और आप लोग 1-2 बार अच्छे से देखना तो शायद आपको समझ में आ जाए। देखो, कोई भी हम लोग जो बात करते हैं ना, ये आरएसी या एयर कंडीशनिंग या थर्मोडायनामिक्स, फ्लूइड मैकेनिक्स, ये सारा जो चीज हम लोग बात करते हैं तो इसमें हम लोग प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर, ये सारा का कंसेप्ट समझते हैं। ठीक है, तो अभी हम लोग बात करने जा रहे हैं। तो कोई भी जो चीज होता है ना, किसी भी थर्मोडायनामिक स्टेट को अच्छे से डिफाइन करने के लिए हम लोगों को 3 चीज का जरूरत होता है। ठीक है, तो आप लोग लिखो इसको अच्छे से और जहां पे मैं स्टार मार्क करवा दूंगा उसको कम से कम आप लोग नोट कर लेना कि we know that 3 properties are required. 3 properties are required to define any क्या thermodynamic state. thermodynamic state, ठीक है। किसी भी थर्मोडायनामिक स्टेट को कंप्लीटली डिफाइन करने के लिए हम लोगों को 3 प्रॉपर्टी चाहिए। तो जैसे कि हम लोग PV = nRT पढ़ते हैं तो यहाँ पे हम लोग को P चाहिए, V चाहिए और T चाहिए। लेकिन यहाँ पे क्या होता है कि साइक्रोमेट्रिक चार्ट जो होता है उसमें सिर्फ और सिर्फ 2 प्रॉपर्टी इनफ होता है डिफाइन करने के लिए किसी भी थर्मोडायनामिक स्टेट को। ठीक है, 2 प्रॉपर्टी इनफ होता है। अब लोग क्यों 2 प्रॉपर्टी इनफ होता है, तो इसका कारण मैं अभी आपको थोड़ा देर में बताता हूँ। तो आप लोग यहाँ पे लिख लो कि ऑन द, हम लोग बात कर रहे हैं साइक्रोमेट्रिक चार्ट के बारे में, तो ऑन द साइक्रोमेट्रिक चार्ट, ठीक है, 2 प्रॉपर्टी आर enough to define a thermodynamic state. ठीक है, अब लोग ऐसा क्यों, अभी आपने ये फर्स्ट लाइन में बताया कि 3 प्रॉपर्टी चाहिए मुझे किसी भी थर्मोडायनामिक स्टेट को कंप्लीटली डिफाइन करने के लिए, और अभी आप यहाँ पे बता रहे हो कि साइकोमेट्रिक चार्ट जो होता है उसमें 2 प्रॉपर्टी ही चाहिए हम लोगों को किसी थर्मोडायनामिक स्टेट को कंप्लीटली डिफाइन करने के लिए। ऐसा क्यों होता है, तो इसका कारण है कि ये जो साइक्रोमेट्रिक चार्ट हम लोग प्लॉट करते हैं ना, तो इसको मान लेते हैं, इसको प्लॉट करते हैं हम लोग कांस्टेंट प्रेशर पे। ओके, तो यहाँ पे आप लोग क्या लिखोगे, बिकॉज
इट इज ड्रॉन एट कांस्टेंट प्रेशर। तो हम लोगों को 3 चाहिए, तो कांस्टेंट प्रेशर को हम लोग प्रेशर को कांस्टेंट करके ये वाला चार्ट को ड्रॉ करते हैं। तो जब आपको ये पता है कि ये कांस्टेंट है तो हम लोग को सिर्फ 2 चाहिए, तो यही एक फीचर है आपका साइक्लोमेट्रिक चार्ट का। तो यहाँ पे आपको 2 क्वेश्चन बन के आता है। पहला कि किसी भी थर्मोडायनामिक स्टेट को कंप्लीटली डिफाइन करने के लिए कितना प्रॉपर्टी चाहिए, तो आप लोग बोलोगे 3। दूसरा क्वेश्चन कि साइकोमेट्रिक चार्ट जो होता है वो प्लॉट किया जाता है कांस्टेंट वॉल्यूम पे, कांस्टेंट टेम्परेचर पे या कांस्टेंट प्रेशर पे, तो आप लोग बोलोगे कांस्टेंट प्रेशर पे। ठीक है, ये सारा चीज अच्छे से समझना। चलो अब मैंने आपको 3.1 में कुछ बताया था कि वेट वाल्व टेम्परेचर क्या होता है, ड्राई वाल्व टेम्परेचर क्या होता है, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर क्या होता है, तो ये सारा चीज आप लोग अच्छे से देख लेना। अब यहाँ पे मैंने आपको बताया था रिलेटिव ह्यूमिडिटी के बारे में, मैंने अच्छे से बताया हुआ था। तो 1-2 नोट लिख लो आप लोग, नोट करके यहाँ से स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन मान लो आएगा। देखो ये जो सेक्शन में पढ़ा रहा हूँ ना, ये थोड़ा सा बीटेक लेवल का सेक्शन है, लेकिन जरूरी नहीं है कि ये डिप्लोमा लेवल का नहीं है। ठीक है, ये सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है, एमसीक्यू टाइप का है, तो आ सकता है। ठीक है, इसलिए आप लोग देख लो ना, 15-20 मिनट लगेगा, टाइम बचा करके क्या करोगे, पढ़ाई है, काम ही आएगा। और इसके बाद जो है सो जितना लेक्चर आएगा मैं कोशिश करूंगा सारा का सारा आपका डीजीईटी के साइट पे के हिसाब से जो है वही मैं आपको बताऊं। तो आप लोग क्या चाहते हो वो भी आप लोग कमेंट करना। तो आप लोग इसको पॉइंट करके लिखो, पॉइंट 1 में लिखो कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो होता है मेरा, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, तो ये सैचुरेटेड एयर के लिए रिलेटिव ह्यूमिडिटी ऑफ सैचुरेटेड एयर कितना होता है, तो ये होता है 100%। आपको ये याद रखना है, ये ऑब्जेक्टिव के लिए है, एमसीक्यू क्वेश्चन के लिए, कि अगर देखो ये सैचुरेटेड से पकड़ने का कोशिश करना, अगर सैचुरेटेड एयर का बात होगा तो हम लोग का रिलेटिव ह्यूमिडिटी 100% हो जाएगा। उसी तरह से मैंने ये आपको बताया था ना कि WBT जो होता है वेट बल्ब टेम्परेचर इज ऑलवेज लेस देन इसका, तो ड्राई बल्ब टेम्परेचर मैंने बताया था DBT, ड्राई बल्ब टेम्परेचर बताया था, तो ये भी सही है। लेकिन ये कंडीशन देखो क्या है, एक्सेप्ट, इस कंडीशन को छोड़कर व्हेन द एयर इज सैचुरेटेड, व्हेन द एयर इज सैचुरेटेड, जब सैचुरेटेड रहेगा तब ये मेरा कंडीशन फॉलो नहीं करेगा। सैचुरेटेड कंडीशन में कुछ और हो जाता है, वो दोनों बराबर हो जाता है। ठीक है, तो आप इसको कैसे लिखोगे, अभी मैंने यहाँ पे बताया ना, जब सैचुरेटेड नहीं होगा तब मेरा WBT जो होता है वो DBT से छोटा होता है। तो तीसरा पॉइंट क्या है कि सैचुरेटेड कंडीशन में क्या होगा, एट सैचुरेटेड कंडीशन, और या आप ये कह सकते हो कि फॉर सैचुरेटेड एयर, आप ये भी कह सकते हो फॉर सैचुरेटेड एयर। तो इस कंडीशन में हम लोग का क्या होगा, जितना तरह का मैंने आपको बताया, वेट बल्ब टेम्परेचर, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर और क्या ड्राई बल्ब टेम्परेचर, ये तीनों बराबर होगा। तो इसको आप लोग को याद रखना है। मैं कोशिश कर रहा हूँ वो वाला चीज बताने का जो एग्जाम में डायरेक्ट पूछ दे। ओके, चैप्टर नंबर 1 जितना अच्छा से कर सकते हो करना, क्योंकि वहां से काफी ज्यादा क्वेश्चन आएगा, तो ही अच्छे से देख लेना और फिर भी थोड़ा सा देख लेना। तो ये आप समझ गए कि रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो सैचुरेटेड एयर का होता है वो 100% होता है। सैचुरेटेड के केस में ये तीनों बराबर होता है, और जब सैचुरेटेड नहीं रहेगा तो WBT मेरा DBT से छोटा होता है। तो ये सारा चीज समझने के बाद अब जो मैं चीज बताने जा रहा हूँ वो हो सकता है काफी लोगों को समझ में ना आए, लेकिन कोशिश करना, मैं भी पूरी तरह से कोशिश कर रहा हूँ कि साइक्लोमेट्रिक चार्ट होता क्या है। तो देखो सबसे पहले आप लोग ना इस तरह का डायग्राम बनाना सीखो कि ये इस तरह से हम बनाते हैं, ऐसे करके, ध्यान से देखना, ऐसे करके ये स्ट्रेट है, ऐसे करके, तो ये डायग्राम हम बनाते हैं।
आज खत्म ही कर देते हैं ये सारा चीज को, ठीक है। तो ये डायग्राम बनाते हैं। तो यहाँ पे आपको एक दो चीज समझना पड़ेगा अच्छे से कि देखो इसमें एक स्केल होता है, ये है ना, यहाँ पे एक मेरा स्केल होता है, ऐसे करके एक स्केल होता है मेरा, ठीक है। चलो ये आपको समझ में आ गया कि यहाँ पे एक स्केल होता है, और ये जो देख रहे हो ना ये, तो ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी मेरा 100% होता है, 100% RH। RH क्या है बताओ? RH है रिलेटिव ह्यूमिडिटी। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ RH क्या है? रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ठीक है। और रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होता है, ये सारा चीज आपको पता होगा। और ये जो लाइन देख रहे हो आप, ये वाला, ये होता है हमारा DBT। क्या होता है? DBT, ड्राई बल्ब टेम्परेचर होता है, ओके। चलो, और ये RH देख रहे हो ना, ये RH कौन सा लाइन है? ये वाला लाइन है। कौन सा लाइन है? ये वाला लाइन मेरा RH है, ओके। तो मैं आपको एक ही फिगर में चाहे एक बड़ा सा डायग्राम बना करके एक और अच्छा से आपको बता देता हूँ। तो और इसके अंदर में ये मेरा मॉइस्चर कंटेंट है, और ये जो होता है मेरा ये वाला लाइन, ये होता है स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। क्या होता है? स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। और इसको हम लोग कैसे रिप्रेजेंट करते हैं बताओ? याद करो, ऐसे W से। तो ये मैंने आपको बताया था। और वाटर वेपर प्रेशर जो होता है वो फंक्शन होता है इसका, ठीक है। ये W का फंक्शन होता है। मतलब आप कैसे कर सकते हो? ऐसे कर सकते हो, इसी तरह से वाटर वेपर प्रेशर जो होता है मेरा, ये होता है फंक्शन होता है आपका इसी का, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का। तो यहाँ पे आपको थोड़ा सा लेंदी लगेगा, लेकिन एक बार समझ जाओगे ना, तो यहाँ से मैं 50 क्वेश्चन बनाऊंगा और आप सबका आंसर तुरंत दे दोगे। बस आपको समझना यही है कि ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी है। देखो ये सारा रिलेटिव ह्यूमिडिटी, जैसे जैसे ये वाला लाइन था वैसे वैसे ये सारा रिलेटिव ह्यूमिडिटी का ग्राफ है, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ रहा होगा, ऐसे ऐसे ये सारा रिलेटिव ह्यूमिडिटी है। चलो, और ये आपका DBT है, और ये आपका स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है। तो इतना सा हो गया। अब मैं आपको एक बड़ा सा फिगर बना करके दिखाता हूँ, और उसमें मैं थोड़ा सा कलर वाला चेंज करके अच्छे से समझाने का कोशिश करता हूँ। तो सबसे पहले आप लोग फिगर कैसे बनाओगे? इसी तरह का फिगर बनाओगे, ऐसे करके, ऐसे और ऐसे, ठीक है। फिर उसके बाद आपका ये ऐसे, और उसके बाद आपका ये इस तरह से सीधा चला जाएगा, और इस तरह से आपका ये इस तरह से सीधा आ जाएगा, ठीक है। ये क्या था? यहाँ पे आपका ये स्केल था, ऐसे करके, और ये हो गया आपका। चलो, और ये वाला लाइन जो देख रहे हो, ये वाला लाइन, ये क्या था? ये है मेरा 100% रिलेटिव ह्यूमिडिटी, ठीक है। चलो, ये वाला लाइन क्या है बताओ? अभी तक आपको पता चल जाना चाहिए, ड्राई बल्ब टेम्परेचर। और ये वाला क्या है? W, यानी क्या? स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। तो ये आपको पता चल गया, ठीक है। चलो, अब देखो ध्यान से। अब क्या करते हैं, मान लो कि कोई पॉइंट है यहाँ पे, और इस तरह का मैं ये लाइन खींच देता हूं ऐसे करके। तो ये कौन सा लाइन होगा? ये होगा मेरा रिलेटिव ह्यूमिडिटी का लाइन। ये लाइन है मेरा रिलेटिव ह्यूमिडिटी का लाइन। सिर्फ समझने का कोशिश करना, मैं जैसे समझा रहा हूं। मान लो ये कोई लाइन खींच दी है ऐसे करके, स्ट्रेट ऐसे करके। तो ये कौन सा लाइन है मेरा? ऐसे करके कोई लाइन खींच दी है, तो ये लाइन है मेरा। कलर चेंज करो तो थोड़ा सा आपको अच्छा से समझ में आएगा। ये लाइन है मेरा WBT का, वेट बल्ब टेम्परेचर का, ये वाला लाइन, स्ट्रेट वाला जो ये लाइन है मेरा, ये आप लोग भी थोड़ा सा अच्छे से बना लेना। चलो, वेट बल्ब हो गया, और उसके बाद एक इस तरह का लाइन दे देते हैं ऐसे करके,
ऐसे करके स्ट्रेट ऐसे करके। तो ये वाला लाइन है मेरा, ये वाला लाइन, यह वॉल्यूम का लाइन है। ठीक है, अभी थोड़ा सा आपको दिक्कत हो रहा होगा, लेकिन सब कुछ आपको तुरंत समझ में आ जाएगा, बस आप लोग देखते रहो। और उसी तरह से मैं फिर से कलर चेंज करता हूँ और ये वाला लाइन बनाता हूँ, ये वाला स्ट्रेट, ध्यान से देखना, ये वाला। तो ये है ड्यू पॉइंट का, ध्यान से देखना मैं कैसे बना रहा हूँ, सारा चीज यहीं से आ जाएगा निकल के हम लोग का, ये ड्यू पॉइंट का। तो ये आपको समझ में आ गया, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, वॉल्यूम, ड्यू पॉइंट, वेट वाल्व, सारा चीज समझ में आ गया। अब ध्यान से देखो, और ये तो टेम्परेचर का है ना लाइन, ये तो टेम्परेचर का है, ड्राई बल्ब टेम्परेचर का लाइन है। तो अब मैं क्या करता हूँ, ये आपको समझ में आ गया, तो अलग फिगर में बनाता हूँ, नहीं तो फिर कंफ्यूजन हो जाएगा। ठीक है, अलग फिगर में बनाता हूँ। तो मैं फिर से इसी तरह का फिगर बना लेता हूँ, इसी तरह से मैं एक फिगर बना लेता हूँ ऐसे करके। और ये मैंने फिगर बनाया, और यहाँ पे क्या था, ये ड्राई बल्ब टेम्परेचर, ये क्या था, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। अब तो आप लोगों को पता चल गया होगा, है ना। और ये क्या था, 100% रिलेटिव ह्यूमिडिटी, और ये मेरा स्केल है। ठीक है, चलो अब मैं क्या करता हूँ, एक पॉइंट देता हूँ, यहाँ पे एक पॉइंट दिया। अब देखो ध्यान से एक चीज, मैंने एक लाइन इस तरह से बनाया था, और मैंने बताया था कि ये है मेरा वेट वाला टेम्परेचर, और मैंने एक लाइन ऐसे दिया था, और मैंने आपको बताया था कि ये है मेरा ड्यू पॉइंट टेम्परेचर, ये मैंने बताया ना अभी। तो अब आप ध्यान से देखो, टेम्परेचर का तो मेरा ये लाइन है, ये लाइन है मेरा टेम्परेचर का। तो मैं क्या करता हूं, ये करता हूं वर्टिकल, तो ये है मेरा ये डीवीटी, ड्राई बल्ब टेम्परेचर, और ये वेट बल्ब टेम्परेचर का लाइन मेरा यहाँ पे जाके कटा, है ना, इस तरह से। तो ये जब आप इसको नीचे लाओगे उसी तरह से वर्टिकल, तो ये मेरा हो गया डब्ल्यूबीटी, ध्यान से देखना, ये हो गया मेरा डीवीटी, ये हो गया डब्ल्यूबीटी। और उसी तरह से ये जो हॉरिजॉन्टल लाइन जो यहाँ पे कटा ना मेरा, है ना, तो ये मेरा क्या हुआ, ये मेरा हुआ डीपीटी, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। अब आपको सारा चीज समझ में आ गया। मतलब एक अगर पॉइंट यहाँ पे लिए, आप कहीं पे भी लेके देखना, और डायरेक्ट वर्टिकली नीचे कर दिए, तो मेरा हो गया ड्राई बल्ब टेम्परेचर। इस तरह से कर्व करके, क्योंकि ये वाला लाइन मेरा डब्ल्यूबीटी का लाइन है, फिर नीचे आ गए तो मेरा हो गया वेट बल्ब टेम्परेचर, और हॉरिजॉन्टल गए तो यहाँ पे मेरा आ गया ड्यू पॉइंट टेम्परेचर। तो क्या देख रहे हैं, आपको ये देख करके क्या लग रहा है, बताओ। आपको देख करके लग रहा है कि मेरा ड्राई बल्ब टेम्परेचर ज्यादा है वेट बल्ब टेम्परेचर से, वेट बल्ब टेम्परेचर मेरा ज्यादा है ड्यू पॉइंट टेम्परेचर से। ये सारा चीज आपको थोड़ा थोड़ा आइडिया लग रहा होगा, है ना। तो चलो, इतना सारा चीज अगर आप समझ में आ गया, और देखो जितना भी ग्राफ मैं बना रहा हूं ना, ये सारा का सारा कांस्टेंट प्रेशर पे है, तो इस बात को आप लोग अच्छे से याद रखना। ओके, चलो अब देखो एक चीज और, मैं अगर सेपरेट बना दूं अलग अलग करके, अभी जो मैंने ये वाला चीज आपको, ये वाला फिगर जो मैंने यहाँ पे बताया था, तो अगर मैं इसको सेपरेट अलग अलग करके बना दूं, तो जल्दी जल्दी, काफी जल्दी जल्दी छोटा छोटा करके बनाते हैं, जैसे कि यहाँ पे बनाते हैं, और इसका नाम दे देते हैं, क्या नाम दे दे, कांस्टेंट, चलो रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइन, कांस्टेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी लाइन कर देते हैं। खुद अब आप लोग खुद बताओगे, तो ये मेरा ऐसे था ना, ऐसे करके था, ठीक है, ऐसे करके। तो अब आप ही बताओ क्या होगा, तो इस तरह से हो जाएगा मेरा, ऐसे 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 ऐसे, क्योंकि यही सारा था ना मेरा रिलेटिव ह्यूमिडिटी का,
ये मैंने आपको बताया ना कि ये होता है मेरा स्केल, और ये जो होता है मेरा ये वाला, ये होता है मेरा कर्व वाला, ये मेरा होता है RH 100%, ये मैंने आपको बताया। और जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं वैसे क्या होगा, घटते चला जाएगा। जैसे कि ये 90% RH है, ये आपका 80% RH है। इसका मतलब क्या समझे, इसका मतलब ये हुआ कि, और इस लाइन का मतलब देखिए यहाँ पे 80% है रिलेटिव ह्यूमिडिटी, तो यहाँ भी होगा, यहाँ भी होगा। ठीक है, फिगर में थोड़ा सा और साफ बना देता हूं, ऐसे करके ऐसे करके ऐसे करके। और अब देखो ये वाला लाइन है ना, तो ये लाइन है मेरा 100% रिलेटिव ह्यूमिडिटी का। अब जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं, जैसे कि ये लाइन है मेरा 90% रिलेटिव ह्यूमिडिटी का, ये लाइन है मेरा 80% रिलेटिव ह्यूमिडिटी का। समझ में आ रहा है, ये मेरा क्या है बताओ, ये वाला क्या है, इसे स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, मैं नाम नहीं लिख रहा हूं, मैं सिर्फ सिंबल लिख रहा हूं, समझ जाना। और ये मेरा क्या है, ड्राई बल्ब टेम्परेचर। तो आपको रिलेटिव ह्यूमिडिटी का कंसेप्ट समझ में आ गया कि कैसे होता है मेरा, ताकि फिगर देख करके आप डायरेक्ट बता दोगे कि ये कांस्टेंट RH लाइन है। चलो अब मैं आपको बोलता हूं कि मेरा ये क्या होगा, कांस्टेंट DBT लाइन बताओ। तो अब आप लोग खुद बनाओगे, मुझसे पहले बना दोगे। ये ऐसे करके फिगर होता है ना, ऐसे करके फिगर होता है, और आपको पता है कि ये मेरा स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी होता है, और ये मेरा DBT होता है, ये मेरा DBT होता है। अब बताओ कांस्टेंट कैसे करेंगे, तो इस तरह से, ये मेरा क्या है, वर्टिकल, पूरा वर्टिकल, ये सब मेरा क्या है, ये है मेरा कांस्टेंट DBT लाइन। समझ में आ गया। चलो अब अगर मैं आपसे ये बात करूं, अगर इसी फिगर में मैं कलर चेंज करके बोल देता हूं आपको, तो ताकि फिगर कम बनाना पड़ेगा। और देखो यहाँ पे कर देते हैं, मैं आपसे इस तरह से कर देता हूं कि कांस्टेंट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइन, कांस्टेंट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइन। तो क्या होगा बताओ, तो ये है ना स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी, तो आप ऐसे कर दोगे, ये वाला है कि नहीं, कांस्टेंट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइन। समझ में आ रहा है, कांस्टेंट DBT लाइन ये वर्टिकल वाला, और कांस्टेंट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइन ये वाला। कुछ नहीं करना, जैसे XY एक्सिस में करते हैं, X कांस्टेंट Y कांस्टेंट, वैसे ही है। अब अगर मैं आपको ड्यू पॉइंट के बारे में बोलूं, तो अगर आपको याद होगा तो आप पकड़ सकते हो, अभी मैंने थोड़ा देर पहले बताया था, ड्यू पॉइंट लाइन मतलब ये कह सकते हो कांस्टेंट ड्यू पॉइंट लाइन। तो मैंने आपको बताया था, यहाँ पे ध्यान से देखो तो आपको आइडिया लग जाएगा। यहाँ पे देखो मैंने बताया हुआ है साफ साफ कि यहाँ से ये जो मेरा हॉरिजॉन्टल होता है, यही मेरा ड्यू पॉइंट का लाइन रहता है, और इसका वैल्यू कितना होता है वो हम लोग नीचे करके कैलकुलेट कर लेते हैं। तो अब आपको समझ में आ गया। तो यहाँ से ड्यू पॉइंट का लाइन क्या होगा बताओ, तो ये भी मेरा हॉरिजॉन्टल ही होगा, ऐसे करके। ठीक है, तो अब आप बोलोगे कि सर क्या अलग अलग होगा क्या ये कांस्टेंट स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का और ड्यू पॉइंट का? तो नहीं, अलग अलग क्यों होगा, एक के ऊपर दूसरा भी हो सकता है, उसी के ऊपर दूसरा हो सकता है, कोई दिक्कत नहीं है। इस लाइन को देख करके हम लोग बोल सकते हैं ड्यू पॉइंट लाइन का वैल्यू क्या होगा और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का वैल्यू क्या होगा, हम लोग बोलेंगे। फर्क सिर्फ इतना है कि स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी के लिए हम लोग का डाटा इधर से देखना पड़ेगा, इधर से, क्योंकि स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ये है ना, तो इधर से देखना पड़ेगा। और ड्यू पॉइंट लेने के लिए हम लोग को यहाँ से आके ऐसे करके और नीचे यहाँ पे देखना पड़ेगा। तो ये वाला में जो भी टच हो रहा है वो मेरा यहाँ पे मान लो 0 डिग्री सेल्सियस जो भी है वो आ जाएगा, और ये वाला में जो वैल्यू होगा वो होगा मेरा। बस इतना ही फर्क है कि ड्यू पॉइंट वाले में हम लोग इधर का लेफ्ट साइड वाला देखेंगे रीडिंग, ठीक है, ये सारा रीडिंग देखेंगे जो यहाँ से यहाँ पे आया हुआ है, क्योंकि टेम्परेचर का मेरा ये है। ठीक है, तो हम लोग ऐसे करके यहाँ आएंगे और यहाँ से नीचे जाएंगे, हम लोग का ड्यू पॉइंट का मिलेगा।
और डायरेक्ट जहाँ का देखोगे यहाँ का तो हम लोग का स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का मिल जाएगा। तो ये सारा फंडा आपको समझ में आया। अब आपको है स्पेसिफिक वॉल्यूम लाइन के बारे में थोड़ा सा जान जाओ और कांस्टेंट एंथैल्पी लाइन के बारे में जान जाओ, क्योंकि ये दोनों सेम ही है। ठीक है, ये दोनों सेम ही है। तो कांस्टेंट एंथैल्पी लाइन देखो ये फिगर है मेरा, ऐसे करके ऐसे फिगर बनता है ना, ऐसे करके ऐसे ऐसे, तो ये आपका ऐसे हो गया। ठीक है, चलो ये आपका W हो गया ऐसे, और ये आपका dVt हो गया। तो हम लोग का कांस्टेंट एंथैल्पी लाइन कैसे आता है, ये हम लोग का आता है इस तरह से, ऐसे करके, ये वाला लाइन ऐसे करके रहता है। कौन सा, H बराबर कांस्टेंट एंथैल्पी। अब तो आप लोगों को पता चल गया होगा कि H मेरा एंथैल्पी होता है। और अगर बात करें स्पेसिफिक वॉल्यूम का तब क्या करोगे, और अगर बात करें वेट वाल्व टेम्परेचर का तब क्या होगा। देखो ये है आपका कांस्टेंट एंथैल्पी का, और मैंने आपको वेट वाल्व टेम्परेचर का बताया था। यहाँ पे ध्यान से देखो तो आपको आइडिया लगेगा। देखो वेट वाल्व टेम्परेचर का मैंने क्या किया था, मैंने इस तरह से तिरछा किया था। देखो यहाँ पे तिरछा किया था, तो चलो फिर से तिरछा करते हैं। देखो यहाँ पे ये तिरछा ही है ना, तिरछा। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, ऐसे ही करते हैं तिरछा, ऐसे ही करते हैं। तो ये ब्लू वाला क्या है मेरा, ये है वेट वाल्व टेम्परेचर का। ठीक है, यहाँ पे आएगा वो मेरा वॉल्यूम वैल्यू हो जाएगा हम लोग का वेट वाल्व टेम्परेचर का। तो आप लोग नोट करके एक चीज लिखो, यहाँ से एक चीज निकल के आता है, नोट करके लिखो अच्छे से कि यहाँ से एक चीज क्या निकल के आता है कि आपका कांस्टेंट एंथैल्पी का लाइन और कांस्टेंट वेट वाल्व टेम्परेचर का लाइन क्या होता है, अलोंग एक दूसरे के साथ होता है। ओके, तो आप ऐसे लिख सकते हो कांस्टेंट एंथैल्पी लाइन जो होता है आपका, या लाइंस आर अलोंग कांस्टेंट वेट वाल्व टेम्परेचर, ठीक है, लाइन ऐसे होता है। तो ये आप लोग नोटिस कर लेना, थोड़ा सा स्टार मार करके यहाँ पे लिख लेना, क्योंकि यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। ये नोट वाला, डायग्राम वाला कम चांस से आने का, लेकिन ये वाला आ सकता है। तो ये आपको समझ में आ गया। तो मैंने आपको सारा चीज बता दिया। तो और ये तो मैंने आपको यहाँ पे बता दिया ना, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर क्या होता है। हाँ, यहाँ पे मैंने अच्छे से बता दिया कि अगर एक पॉइंट है तो कैसे समझोगे कि WVT क्या होगा, DVT क्या होगा और DPT क्या होगा। ये सारा चीज आपको समझ में आ गया। अब मैं क्या करता हूँ कि एक कंबाइन बनाने का कोशिश करता हूँ, ठीक है, आप लोगों को समझाने के लिए फिर से। और मेरे साथ साथ जैसे जैसे मैं डायग्राम बनाऊंगा तो आप लोग भी डायग्राम मत बनाना, मैं बनाऊंगा और आप लोग देखना और मुंह से बोलने का कोशिश करना कि कौन क्या है। ठीक है, चलो आप लोग मुंह से बोलने का कोशिश करना। ये डायग्राम बनाते हैं साइक्रोमेट्रिक चार्ट का, और ये होता है मेरा कांस्टेंट प्रेशर पे। ओके, ये है मेरा स्केल ऐसे करके। अब समझना कि ये 5 मिनट जो आप देखे तो अब आपको कुछ समझ में आया या नहीं। ये है मेरा 100% क्या, रिलेटिव ह्यूमिडिटी। ओके, चलो ये मेरा क्या है बताओ, ये मेरा है क्या है, W, इसको बोलते हैं स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी। चलो ये क्लियर हो गया। चलो यहाँ पे ये नीचे कौन सा टेम्परेचर है, तो नीचे है मेरा DVT, ड्राई बल्ब टेम्परेचर। चलो अब क्या किया जाए, अब मैं DVT को कांस्टेंट करता हूँ। किसको कांस्टेंट करता हूँ, DVT को। तो मैं DVT को कांस्टेंट करता हूँ, तो बताओ कैसा लाइन देंगे, DVT को कांस्टेंट करना है तो ये वाला लाइन देंगे।
ये वाला मतलब वर्टिकल, ये पूरा आ जाएगा, ठीक है। चलो इसमें मेरा क्या है, इस लाइन में मेरा क्या है, इस लाइन में मेरा डी टी कांस्टेंट। चलो अब मैं क्या करता हूं, वेट वाले टेम्परेचर को कांस्टेंट करता हूं। तो वेट वाले टेम्परेचर को मेरा ये वाला लाइन जाएगा ऐसे, वेट वाले टेम्परेचर को कांस्टेंट करता हूं। और इसी के साथ साथ स्पेसिफिक इंथैल्पी है ना, वो भी मेरा कांस्टेंट हो जाएगा, इंथैल्पी भी। और इंथैल्पी यानी H बराबर कांस्टेंट हो जाएगा, दोनों कांस्टेंट हो जाएगा इसी लाइन में। ओके चलो, एक है मेरा स्पेसिफिक वॉल्यूम। तो ये क्या होता है, तो देखो स्पेसिफिक वॉल्यूम जो होता है ना, वो थोड़ा सा ध्यान देना, थोड़ा सा हल्का सा मतलब कम झुका हुआ होता है। जैसे कि ये है ना आपका, तो ये थोड़ा ज्यादा है देखो, और अगर इस तरह से करेंगे ऐसे, मान लो यही पॉइंट है, इस पॉइंट से ये ऐसे गया ना, मान लो थोड़ा ऐसे करते हैं, कब झुकाते हैं ऐसे, तो ये ग्रीन वाला क्या है, ये मेरा स्पेसिफिक वॉल्यूम का है। तो ये आपको पता चल गया। चलो ये भी आपको पता चल गया। अब मैं क्या करता हूं, अब जो है सो मैं ये करता हूं, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी को कांस्टेंट करता हूं। तो मेरा लाइन ऐसे चला जाएगा, ऐसे जाएगा ना, ऐसे जाएगा। ये मेरा क्या है, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी कांस्टेंट, ठीक है। और कौन सा बचा, और स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी है, तो मेरा ड्यू पॉइंट भी हो जाएगा इसी में, है ना, मेरा ड्यू पॉइंट भी इसी में हो जाएगा। तो मैं क्या करता हूँ, ड्यू पॉइंट को कर देता हूँ। तो ड्यू पॉइंट वाला भी मेरा ऐसे ही हो जाएगा, ऐसे ही, ये वाला मेरा ये डी टी, ड्यू पॉइंट टेम्परेचर कांस्टेंट, ठीक है। तो ये फिगर है और आप देख सकते हो कि मैंने कैसे किया है, और यहाँ पे सारा चीज है। बस एक ही चीज याद रखना, अगर सारा चीज याद नहीं आता है तो ये वाला चीज कम से कम याद रखना। नेक्स्ट फिगर में बता देते हैं आपको, ताकि थोड़ा सा कंसेप्ट क्लियर हो जाए। ऐसे करके हम लोग, और ये जो हम लोग बनाते हैं, तो ये जो पॉइंट होता है ना, तो अगर आप वर्टिकल ले आए तो ये है आपका डीबीटी। अगर आप तिरछा चले गए ऐसे करके चलेगा, इस पॉइंट से आप आए तो ये है आपका डब्ल्यूबीटी। और अगर आप हॉरिजॉन्टल चले गए ऐसे करके और तब यहाँ आए तो ये आपका डीपीटी, ठीक है। तो इस तीनों को तो आपको ऐसे याद हो गया। और ये वाला आपका 100% रिलेटिव ह्यूमिडिटी है, तो जैसे जैसे जाओगे नीचे नीचे वैसे वैसे घटेगा। और ये स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का हो गया आपका, और ये आपका टेम्परेचर का हो गया। तो हो गया सारा चीज, सब कुछ तो पता ही है। एक बचा अपना इंथैल्पी बचा, और एक आपका स्पेसिफिक वॉल्यूम बचा, वो दोनों देख लो, हो गया, याद हो गया, साइक्रोमेट्रिक चार्ट खत्म। तो उम्मीद करते हैं कि समझ में आ गया होगा, और जिसको नहीं समझ में आया एक बार कम से कम आप दोबारा से देखो, ठीक है। मैंने पूरी तरह से कोशिश किया है समझाने का। चलो, और नोट करके फिर से एक लाइन लिखो। मैंने वैसे आपको लिखवाया ना कि स्पेसिफिक इंथैल्पी का लाइन और कांस्टेंट वेट वालों का मैंने लिखवाया, लेकिन उसी तरह यहां से देखो, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी लाइन, ये वाला स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी का लाइन, और डीपीटी का एंड डीपीटी का लाइन, ये दोनों भी मेरा एक साथ होगा, ठीक है, दोनों एक साथ होगा। चलो, लाइन टुगेदर, ठीक है। देखो स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी और डीपीटी है ना, यहां से देखो तो आपको पता चल जाएगा। यहां से देखो, ये वाला देखो, स्पेसिफिक ह्यूमिडिटी ये वाला है ना, और डीपीटी ये वाला है, तो ये दोनों एक साथ। और यहाँ पे देखो डब्ल्यूबीटी और इंथैल्पी, ये लाल वाला एक साथ।
तो ये दोनों को याद रखना और हो गया सारा चीज। और ये कांस्टेंट प्रेशर पे है। और अब बात करते हैं साइक्रोमेट्रिक प्रोसेस के बारे में। यहां से आपका क्वेश्चन ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। साइक्रोमेट्रिक चार्ट से पूछे चाहे नहीं पूछे, आपका साइक्रोमेट्रिक प्रोसेस से पूछेगा। क्योंकि आप लोग सुने होंगे बाईपास फैक्टर क्या होता है, एफिशिएंसी क्या होता है, कॉइल एफिशिएंसी क्या होता है, सेंसिबल हीटिंग क्या होता है, सेंसिबल कूलिंग क्या होता है, ह्यूमिडिफिकेशन क्या होता है, डीह्यूमिडिफिकेशन क्या होता है, ये सारा चीज इसमें अब हम लोग बात करेंगे। ठीक है, तो आप लोग हेडिंग क्या लगाओ, आप लोग हेडिंग लगाओ साइक्रोमेट्रिक प्रोसेस के बारे में। ठीक है, साइक्रोमेट्रिक प्रोसेस, साइक्रोमेट्रिक प्रोसेस। इसी का एक और नाम है जिसको बोलते हैं एयर कंडीशनिंग प्रोसेस। क्या बोलते हैं, अभी आपको पढ़ रहे हो ना, एयर कंडीशनिंग प्रोसेस। देखो मेरा भी मजबूरी समझने का कोशिश करो, सारा लेक्चर मुझे ही लाना पड़ता है जिस वजह से टाइम नहीं मिल पाता, लेकिन मैं कोशिश करता हूं कि 2-3 दिन पे अगर आपको एक लेक्चर दे दे तो 2 महीना में आपका बहुत ज्यादा लेक्चर आ जाएगा। और आप लोग जो है सिर्फ ये रेफ्रिजरेशन और एयर कंडीशनिंग का लेक्चर को लेकर कहीं कमेंट करते हो। अगर मैं डालता हूँ कॉमन सिलेबस का लेक्चर, मान लो मैं मेजरमेंट का डालता हूँ, तो उसमें आप लोग कमेंट करते हो कि सर रेफ्रिजरेशन का डालिए। देखो वो लेक्चर भी तो रेफ्रिजरेशन का, ये क्यों नहीं समझ में आता आप लोगों को। अगर बेसिक इलेक्ट्रिसिटी का लेक्चर आ रहा है तो वो लेक्चर भी रेफ्रिजरेशन के लिए है। ठीक है, आप लोग ये मत समझना कि 1 2 3 पढ़ लेंगे तो यहाँ से मेरा काम चलेगा। काम आपको वहां से भी चलेगा। 100 क्वेश्चन, मान लो 100 नंबर का अगर एग्जाम है, मान लो जितना भी नंबर का एग्जाम है, तो उसमें से 30% आपका कॉमन सिलेबस से आएगा, ये भी याद रखना। तो अगर मैं कॉमन सिलेबस अच्छा से पढ़ा रहा हूँ तो कहीं ना कहीं उसका फायदा उठाओ। बेसिक इलेक्ट्रॉनिक्स पर हो, बेसिक इलेक्ट्रिसिटी पर हो, और सेफ्टी मेजरमेंट वाला जब आएगा तो पढ़ना। चलो, तो देखो इसमें बहुत सारा नाम होता है, तो मैं आपको नाम पहले एक साथ लिख देता हूँ ताकि आप लोगों को दिक्कत न हो और सारा चीज समझ में आए। सेंसिबल हीटिंग, ठीक है, एक होता है। दूसरा होता है आपका सेंसिबल कूलिंग। ओके, इसी तरह से एक होता है ह्यूमिडिफिकेशन। क्या होता है, ह्यूमिडिफिकेशन। उसी तरह से डी लगा दो तो आपका हो जाएगा डीह्यूमिडिफिकेशन। ठीक है, चलो उसी तरह से होता है हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन। देखो जैसे जैसे किया ना उसी तरह से जोड़ रहे हैं, ये हीटिंग और ये, तो हीटिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन, ये भी आपको याद हो जाएगा अगर जैसे मैं बता रहा हूं वैसे याद करोगे तो। छठा देखो, छठा क्या है, ये हीटिंग और ह्यूमिडिफिकेशन आया, तो अब क्या करेंगे, कूलिंग एंड ह्यूमिडिफिकेशन करेंगे। ठीक है, चलो सातवां, अब हीटिंग और कूलिंग के साथ ह्यूमिडिफिकेशन कर लिए, अब हीटिंग और कूलिंग के साथ डीह्यूमिडिफिकेशन करेंगे, तो हीटिंग एंड डीह्यूमिडिफिकेशन। ये आपको समझ में आ गया। और एक कौन बचा, बताओ खुद से आप नाम बता दोगे। कूलिंग, कूलिंग एंड डीह्यूमिडिफिकेशन। तो ये सारा 8 प्रोसेस है, और इस 8 प्रोसेस के बारे में हम लोग एक एक करके देखेंगे। ठीक है, तो इतना पे मैं स्टॉप करता हूं। ये 8 प्रोसेस का नाम आप लोग देख लो, क्योंकि यहां से क्वेश्चन बन सकता है आपका। तो इतना पे मैं स्टॉप करता हूं, और नेक्स्ट लेक्चर का आप लोग वेट करो। चैप्टर 3.3 में मैं आपका एयर कंडीशनिंग कंप्लीट कर दूंगा। ओके, आज का लेक्चर थोड़ा सा टफ था, बट समझने का कोशिश करोगे 1-2 बार तो समझ में आ जाएगा। और जिसको ज्यादा भारी लगे आप लोग स्किप कर देना, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन जो लोग सीरियस हो आप लोग देखो, 15-20 मिनट लगेगा, ज्यादा लंबा लेक्चर नहीं है। और आप लोग मन से एग्जाम का तैयारी करो। मिलते हैं जल्द ही नेक्स्ट लेक्चर में। थैंक यू।